हे गाइस, गुड इवनिंग, वेलकम बैक टू माय न्यू एपिसोड गाइस। तो यार आज इस वाले ब्लॉग की शुरुआत हुई यार घर से। और यार अभी शाम के जो बच्चों के 5। तो फिलहाल मैं जो है सो के यार अभी जस्ट उठा हूँ। और यार भैया अमेज़ॉन से फ़ोन है कि यार आपने जो पार्सल ऑर्डर किया था यार वो आपका आ चुका है। तो फिलहाल मैं जो अभी पार्सल वगैरह लेके आया अपना। एंड यार देखते हैं उसमें क्या निकलता है। तो फटाफट से यार उसकी अनबॉक्सिंग करते हैं और मिलते हैं उसके बाद। तो भैया जी यार ये जो है अपना भैया रेड गियर का यार कीबोर्ड है, लाइटनिंग कीबोर्ड। और भाई रॉकी भी यार अपना जो ब्लॉग में आ चुका है। रॉकी तो यार इसको छोड़ते हैं। और भैया ये जो है अपना यार आ चुका है सामान। तो यार अभी इसको जो है हम अनबॉक्सिंग करेंगे। उसके बाद यार दिखाता हूँ कि इसमें से मतलब जो है बीच में से क्या निकलता है। बट बाकी इसमें जो है यार देख सकते हैं कि 3 कलर्स हैं, 19 कीज़ हैं, एंटी गोस्ट भाई मतलब इसका मेरे को पता नहीं है। एंड भैया 1000 हर्ट्ज़ का इसमें यार पॉइंट पोलिंग रेट है। एंड मीडिया डबल इंजेक्शन भाई और पता नहीं भैया क्या क्या है। तो बाकी यार देखते हैं अब इसको खोल के, ठीक है। इतनी नॉलेज तो भैया अपने को है नहीं, जैसे कि देख सकते हैं भैया अपने नाम से भैया जो है आ चुका है। तो अब उसको जो है अनबॉक्स करते हैं। जी अब स्टार्ट करते हैं इसको अनबॉक्सिंग करने की प्रतिक्रिया। तो यार खोलते हैं अब इसको। ओ भाई क्या टाइट पैकेज कर रखी है यार इसकी। तो भैया फाइनली यार अब जाके भैया कहीं उतरी है। और यार पता नहीं भाई इसमें क्या है, देखते हैं अपना क्या चीज़ आया। तो भाई अच्छी तरह काट दिया भाई इन्होंने, 2 बिल चिपका दिए एक ही पर्सन के नाम पे। अपना ओरिजिनल वाला बिल है, जैसा कि देख सकते हैं इस पर यार अपना जो नाम भी लिखा हुआ है। इसको रखते हैं साइड में। और भैया अब मेन चीज़ की बारी आती है। तो यार इसको जो अब कर लेते हैं ओपन। तो भाई पता नहीं यार कितनी सारी जो यार पैकेज वगैरह जो है इन्होंने यार दे रखी है। तो भाई मेरे को तो अभी यही नहीं समझ में आ रहा है इसको मैं खोलूँ किधर से। इसकी जो यार मैंने टेप वेप भैया उतार के रख दिया और बहुत ज़्यादा टाइम लग गया इसको उतारने में। गेयर का यार ये कुछ ऐसा कीबोर्ड है। तो यार इसको जो अब कर लेते हैं ओपन और दिखाते हैं आपको बाकी सीन कि आगे यार इसके अंदर भैया जो है कैसी चीज़ निकलने वाली है। भाई ये एक टेप और दे रखी है यार, कितना कुछ है। तो इसको खोल लेता हूँ फटाफट से। फाइनली यार वो भी जो है अपना यार टेप कट हो चुका है। देन यार जब इसको जो है भैया अब ओपन करने का टाइम है। तो फटाफट से यार इसको जो है भैया अपन कर लेते हैं ओपन। ओह भाई साहब, तो यार काफ़ी तगड़ी भाई जो है यार पैकिंग दे के भेजी है भाई इन लोगों ने। बट बाकी यार इसको जो है अभी बाहर निकालते हैं अपन। एंड यार डब्बे में भाई मेरे को जो है बस खाली एक वायर मिली है इसकी कीबोर्ड की, जैसा कि देख सकते हैं भाई टाइप USB टाइप यार अपने को देखने को मिलता है इसमें। और ये एक रेड गियर का भैया स्टिकर जो यार काफ़ी ज़्यादा भैया सही लग रहा है देखने में। तो बाकी यार इसको भी जो है आप रखते हैं साइड को। एंड यार मेन चीज़ है भैया अपना ये, इसको भी हटाते क्योंकि गाइस अब ये जो है किसी काम का नहीं है। और अब भैया अपनी जो है ये है यार मेन चीज़। तो यार इसको जो है फटाफट से यार अब अनबॉक्स करते हैं, अपन निकालते हैं और दिखाते और देखने में। बट असली मज़ा गाइस यहाँ नहीं है। तो यार ये है भैया अपना कुछ रेड गियर का यार कीबोर्ड, जैसे कि देख सकते हैं भैया रेड गियर का जो है यार इसमें लोगो छपा है। और भाई क्या मस्त लग रहा है यार मेरे को चलाने में। भाई गेमिंग में यार अलग ही जो है मज़ा आने वाला है। तो यार अपना काम जो है अभी यहाँ ख़त्म नहीं हुआ है। फिलहाल इसको जो है अब चलते हैं कंप्यूटर रूम में और करते हैं टेस्ट। और बाकी यार USB केबल मिली है तो भैया चलते हैं और दिखाते हैं आपको इसमें जो है कैसी कलर वगैरह आता है। तो भैया जी मैंने जो अपना रूम भी यार कंप्यूटर वाला ऑन कर दिया है। तो अब चलते हैं सीधे अंदर और भाई देखते हैं यार अब इसको भैया लगा के जो है कैसा लगता है। क्योंकि यार मैंने अभी जो है अंधेरा इसलिए करा है क्योंकि यार भैया लाइटिंग कीबोर्ड है। तो यार बाकी देखते हैं जैसा भी होता है, बस करते हैं अब इसको स्टार्ट। तो भैया जी यार वीडियो आगे बढ़ाने से पहले यार अपना भैया एक जो है दिक्कत आ चुकी है, लाइट भाग चुकी है। तो फिलहाल भैया लाइट वाइट आने का इंतजार करते हैं। अब तक यार मैं अपनी जो है मस्त चाय पी लेता हूँ। फिलहाल यार मिलते हैं उसके बाद। ये जी फाइनली यार 1 घंटे बाद जो है भैया लाइट आ चुकी है। एंड यार अब जो है इसको यार मैं टेस्ट करने वाला हूँ भाई कि कैसी यार इसकी जो लाइटिंग वगैरह होती है। बट इसको जो है अब लगाते हैं USB का। और भाई साहब भाई क्या मस्त लग रही है। बट यार इसकी जो लाइट वाइट कहाँ से चेंज हो गया यार मेरे को ये पता नहीं है बिल्कुल भी। बट यार देख सकते हो भाई क्या मस्त लाइट लग रही है इसकी।
एक सेकंड यार, यहाँ पे यार मेरे को लगता है कोई बटन होने वाला है चेंज करने का, बट यार कोई भाई मेरे को यार कुछ समझ में नहीं आ रहा है। और यार मतलब बहुत जो है मस्त अच्छे तरीके से यार ये मेरे को लग रहा है काफ़ी अच्छे तरीके से यार ये काम भी कर रहा है। तो फिलहाल एक बार हटा के देखते हैं, क्या पता लाइट चेंज हो जाए। भाई मतलब यार मेरे को ऐसा लग रहा है भाई रेड कलर में, क्योंकि यार 3 लाइट बोली थी उन्होंने डब्बे में तो, बट कोई नहीं है, फिर भी जो है यार काफ़ी मस्त दिखाई दे रहा है। तो यार यही था आज का कुछ भैया अपना अनबॉक्सिंग का वीडियो, और देख सकते हैं यार भाई क्या मस्त दिखाई दे रहा है यार ये आप। तो भैया जी थोड़ी बहुत रिसर्च करने के बाद यार अपने को जो भैया पता लग चुका है कि इसके कलर वगैरह जो है कहाँ से चेंज होते, तो यार यहाँ पे जो स्क्रीन लॉक करके यार लिखा है बटन, तो यार इस पर क्लिक करके भैया जो है अपने यार ये देखोगा इस कलर चेंज हो रहे हैं भाई, ब्लू कलर में एंड देन यार ये पिंक कलर में। भाई यार मेरे को कमेंट करके बताना का इसकी कौन सा कलर में जो है यार ये कीबोर्ड बढ़िया लग रहा है, बट बाकी यार मैं तो भाई ब्लू कलर ही सजेस्ट कर रहा हूँ, क्योंकि यार मेरे को जो है काफ़ी बढ़िया लग रहा है, क्योंकि यार सामने जो है वॉलपेपर भी ऐसा है और आसपास जो है लाइटें भी ऐसी लगी पड़ी हैं। तो यार यही था भैया कुछ, और यार काफ़ी जो है मस्त चल रहा है। थोड़ा यार मैं आपको जो इसका टाइप वाइप करके दिखा देता हूँ भाई, एक सेकंड। करते हैं बिल्कुल भी कि जैसे यार मतलब मैं टाइपिंग कर रहा था यार क्या मस्त टाइपिंग हो रही है भाई एकदम। तो यार काफ़ी मस्त जो है भाई इसकी जो है टाइपिंग स्पीड है। तो यार भाई मेरे को तो यार ये 1000 रुपये में यार कुछ बुरा नहीं लग रहा है। तो यार मेरे को कमेंट करके बताना कि भाई आप लोगों को जो है कैसा लग रहा है। तो फिलहाल गाइस अब एंड करते हैं इस वीडियो को। तो आई होप यू लाइक दिस वीडियो। तो यार गाइस मिलते हैं फिर कल थे हमारे को नए ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय एंड टेक केयर।